कभी भी अपना दर्द सबको मत बताना, क्योंकि सबके पास मरहम नहीं होता, लेकिन नमक हर किसी के पास होता है। हृदय प्रेम चाहता है, मन सफलता चाहता है और आत्म शांति चाहती है। ऐसा इंसान किसी के विश्वास का पात्र नहीं हो सकता। जो इंसान अपनों के साथ ही छल करे। किसी का असली चरित्र तभी सामने आता है जब आप उसके मतलब के नहीं रहते हैं। जिंदगी में उम्मीद कम रखो, दर्द भी आपको कम ही मिलेगा। कोई गम में भी खुश है और कोई ज्यादा में भी दुखी है।